क्या आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज कौन सा है? अगर नहीं पता तो चलिए आज एजुकेशन नगरी में आपको बताते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज एंटोनोव एएन 225 मरिया है। यह एक कार्गो विमान है जिसे मूल रूप से बुरान स्पेस शटल को ले जाने के लिए डिजाइन किया गया था। यह यूक्रेन की विमान कंपनी एंटोनोवा ने बनाया था। इसकी लंबाई करीब 84 मीटर और विंग स्पैन करीब 88.4 मीटर है। यह विमान ज्यादा से ज्यादा 600 टन का भार उठा सकता है।